हेलो डियर फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ ये बाटी की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। और जैसा कि आप देख सकते हैं, ये बाटी कितनी सुंदर दिख रही है। इसमें कितने सारे क्रैक्स ऑलरेडी आए हुए हैं, जो कि इंडिकेशन है कि आपकी ये जो बाटी है वो बहुत अच्छी बनी हुई है। तो क्या आप चाहते हैं इसकी रेसिपी? अरे चाहते हैं, तभी तो आप ये वीडियो देखने आए हैं। तो चलिए ये हम बाटी बनाएंगे। और सबसे बड़ी बात ये है कि ये बाटी हम किसी तंदूर में नहीं बनाने वाले हैं। ये बाटी हम कढ़ाई में बनाएंगे, क्योंकि अक्सर सभी के घरों में तंदूर नहीं होता है। तो इसीलिए ये बाटी मैं आपको बताऊंगी कि आप ये कढ़ाई में कैसे बनाएं। कढ़ाई में बाटी बनाने की जो रेसिपी होती है वो अलग होती है, क्योंकि वो जो हम आटा गूंथते हैं बाटी के लिए, उसमें जो इंग्रेडिएंट्स हम डालते हैं वो थोड़ा डिफरेंट होते हैं। तो ये वीडियो आप पूरा देखिएगा, तभी आपको पता चलेगा कि आप कढ़ाई में बाटी कैसे बना सकते हैं। और जब कढ़ाई में बाटी बनेगी तो हो जाएगा ना आसान। जब मन चाहे बाटी बनाइए और खाइए। और दोस्तों, मैं आपके साथ एक बहुत ही अच्छी न्यूज़ शेयर करने वाली हूँ। मैंने आप सभी से कहा था कि मैं ईशू का एक चैनल खोलूँगी। ईशू मतलब मेरे बेटे का चैनल खोलूँगी और उसमें ईशू की छोटी छोटी क्यूट क्यूट हरकतें शेयर करूँगी। तो ये लीजिए, आप सभी के लिए ईशू का एक चैनल हाजिर है, रेयांश की दुनिया नाम से। आप उसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं और यहाँ पर आई बटन में भी देख सकते हैं। और प्लीज़ उस चैनल में लॉगिन कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा, और अपना प्यार ईशू पर बरसाते रहिएगा। तो चलिए दोस्तों, रेसिपी स्टार्ट करते हैं। क्योंकि ये बाटी हम कढ़ाई में बनाने वाले हैं, तो एक बड़ी कढ़ाई ले लीजिए और उसे हम ढक देते हैं और लो हीट पे हम इसे प्री हीट होने के लिए रख देते हैं। तब तक आटा गूंथ लेते हैं। तो एक थाली ले लीजिए, इसमें मैं 1 कप गेहूं का आटा ले रही हूँ। यहाँ पर मैं ये मेजरमेंट कप का यूज़ कर रही हूँ। अगर आप कटोरी का यूज़ करना चाहते हैं तो उसे यूज़ कीजिए। बस चीज़ों का रेशियो ध्यान में रखिए। 1/4 कप बेसन लिया है और साथ में ली है 2 चम्मच सूजी। अगर आप कटोरी ले रहे हैं तो 1 कटोरी गेहूं का आटा, 1/4 कटोरी बेसन लें और 1 चम्मच यहाँ पर बेकिंग पाउडर डाल रही हूँ। बेकिंग सोडा बिल्कुल भी नहीं यूज़ करें, वरना जो बाटी है उसका टेस्ट ख़राब हो जाएगा। अब इसमें हम डाल देते हैं 1/4 कप तेल मोयन के लिए। मोयन और बेकिंग पाउडर बहुत ज़रूरी है कढ़ाई में। अगर आप बाटी बना रहे हैं और आप चाहते हैं आपकी बाटी अच्छी बने, तो उसमें मोयन अच्छा होना चाहिए। मैंने स्टेप बाय स्टेप डाला है इसमें मोयन, ताकि मैं आपको बता सकूं कि मोयन इतना होना चाहिए कि अगर आप ये जो हमने मिक्सचर रेडी किया है इसे आप अपनी मुट्ठी में दबाएं, प्रेस करें, तो इसमें एक बॉल फॉर्म हो जानी चाहिए। मतलब ये मिक्सचर इकट्ठा हो जाना चाहिए, बिल्कुल इसी तरीके से। तो ये रेडी है। तो इसमें अब हम नमक डाल देते हैं। नमक ध्यान रखें ज़्यादा नहीं डालें। 1/4 टीस्पून मैंने यहाँ पर नमक का यूज़ किया है। अब इसमें हम पानी की मदद से इसका आटा गूँथ लेते हैं। इसका आटा हमें बिल्कुल वैसा ही गूँथना है जैसा कि हम रोटी और पराठे के लिए गूँथते हैं। ज़्यादा कड़क या ज़्यादा मुलायम नहीं चाहिए। और यहाँ पर यह आटा गूँथने के लिए मुझे आधा कप से थोड़ा सा ज़्यादा पानी का इस्तेमाल करना पड़ा है। ये डिपेंड करता है कि आपके पास कौन सा आटा है। अलग अलग गेहूँ के आटे में उन्हें गूँथने के लिए अलग अलग रेशियो का पानी चाहिए होता है। अब इसे हम ढक कर रख देते हैं 15 से 20 मिनट के लिए, ताकि जो हमारा आटा है वो सेट हो जाए और सूजी फूल जाए। 15 से 20 मिनट बाद आप देखेंगे कि जो हमने आटा गूँथा था इसमें एक स्टिफनेस आ गई है और ये बिल्कुल रेडी है बाटी बनाने के लिए। तो एक छोटा सा पोर्शन तोड़ के इसे इस तरीके से लोई का शेप दें। बिल्कुल वही साइज़ रखा है मैंने जो साइज़ हम पराठा बनाने के लिए लेते हैं। ज़्यादा बड़ा बिल्कुल भी ना रखें, वरना वो अंदर से कच्चे रह जाएंगे। तो ये बाटी बिल्कुल बन के रेडी है। अब बारी आती है इन्हें सेकने की। कढ़ाई भी प्रीहीट हो गई है, तो इसमें एक स्टैंड रख दीजिए। आप स्टैंड के ऊपर अपनी सारी बाटी सेट कर दीजिए। ध्यान रखें बाटियों के बीच में थोड़ा सा स्पेस रखें, क्योंकि जब बाटी पकती है ये फूलती हैं। अगर आप पास पास रखेंगे तो ये एक दूसरे से ओवरलैप हो जाएंगे। अब इसे हम ढक कर 20 से 25 मिनट के लिए धीमी आंच पर पका लेंगे। 25 मिनट बाद आप देखेंगे कि हमारी ये बाटी एक साइड से पक चुकी है और ये आप ये क्रैक्स देख रहे हैं बाटी में, ये इंडिकेशन है कि ये हमारी जो बाटी है वो बहुत ही अच्छी बनने वाली है।
तो इसे अब हम टर्न कर देते हैं ताकि ये जो हमारी बाटी है ये दूसरी तरफ से भी अच्छी तरीके से पक जाए। और इसे वापस से ढक के हम 20 से 25 मिनट के लिए धीमी आंच पे पका लेंगे। और फिर से टोटल 50 मिनट हो चुके हैं और ये हमारी बाटी बिल्कुल रेडी है। बहुत अच्छी तरीके से ये सिक गई हैं और ये क्रैक तो मैंने जैसा आपसे बोला इंडिकेशन है कि बहुत अच्छी बनी है। चेक करने के लिए एक बाटी को मैं आपको कट करके दिखाती हूँ। आप ये लेयर्स देख रहे हैं बाटी के अंदर, ये इंडिकेशन है कि ये जो बाटी है वो पक चुकी है। अगर ये कच्ची होती तो आपको अंदर आटा जैसा दिखता। ये बाटी के अंदर दाना दाना आ गया है, मतलब पक चुकी है। अब क्योंकि बाटी तो हम गरम गरम ही खाएंगे तो चलिए इसे परोसते हैं। परोसने के लिए इसका एक तरीका है, एक कटोरी में घी को पिघला लें, उसके बाद बाटी को हल्का सा क्रैक करके घी में डिप करें और फिर सर्व करें। आप सभी बोलेंगे बाप रे बाप, इतना घी? जी हाँ फ्रेंड्स, घी तो चाहिए ही ना। मतलब राजस्थानी बाटी में अगर घी नहीं होगा तो वो क्या बाटी। हाँ, लेकिन आजकल लोग हेल्थ कॉन्शियस काफ़ी ज़्यादा हो गए हैं तो इसका दूसरा ऑप्शन भी है। पर आप देखिए ना, मतलब घी में जब आप बाटी को डिप करेंगे, उसे निकालेंगे, बाटी में जो शाइन है, जो अंदर तक बाटी ने घी पिया है ना, उसके कारण बाटी का जो टेस्ट होता है वो बहुत ही अच्छा हो जाता है। पर क्योंकि हम हेल्थ कॉन्शियस होते हैं तो हम क्या करेंगे, बाटी में थोड़ा सा अगर क्रैक नहीं है आपकी बाटी में तो उसे थोड़ा सा प्रेस करें, ऊपर से आधी छोटी चम्मच या 1 छोटी चम्मच घी डालें और फिर सर्व करें। थोड़ा सा घी तो डालना बनता है, अगर बाटी खाना चाह रहे हैं, घी नहीं खाया तो क्या खाया। इस तरीके से इसमें थोड़ा सा घी डालिए और ये देखिए घी डालने से आपकी बाटी में एक अलग सी शाइन आ गई है, बहुत ही रिचनेस दिख रही है। तोड़ के भी दिखा देती हूँ, अंदर तक घी चला गया है, दाना दाना लग रहा है आपकी बाटी में। वाह जी वाह, मतलब मज़ा ही आ गया। तो फ्रेंड्स, कढ़ाई में इस तरीके से बाटी बनाने की रेसिपी आपको कैसी लगी है मुझे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख के बताइएगा ज़रूर। और फिर मुझे बताइएगा कि अगर अभी तक आप सोचते थे कि यार हमारे पास तंदूर नहीं है, हम बाटी कैसे बनाएं, और अगर आपका ये प्रॉब्लम की सल्यूशन आपको मिल गया है तो भी मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइएगा। और ये देखिए, इसे मैंने सर्व किया है दाल के साथ और बैंगन के भरते के साथ। अगर आपको दाल की रेसिपी चाहिए तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं, मैं वहाँ पर आपको लिंक दे दूँगी। और अगर आपको इस बैंगन के भरते की रेसिपी चाहिए तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए, वो भी मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। तो फ्रेंड्स, है ना टेम्पटिंग, ये प्लेट ही इतनी ज़्यादा टेम्पटिंग है तो जल्दी जल्दी से खाने का मन कर रहा है ना, अपने घरों में एक बार ही ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रेसिपी कैसी लगी है, अच्छी लगी है तो लाइक का बटन दबाइए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिएगा। थैंक यू।